एक सुरंग से आवाज आती है। लो आ गया मैं। अब कोई नहीं बचने वाला है। अरे ये कहाँ से निकल आया? छेद मत करना। मैं तो बस छेद ही करने आया हूँ। तू अड़ेगा तो मैं फिर से छेद करूंगा। तेरे हाथ नहीं, मेरे पास पैर भी हैं। अबे छोटू, नीचे गड्ढा क्यों खोद रहा है? तेरे लिए सरप्राइज है। भाई उठो, मारो इसे। खा लो, वसी भी लेकर आया हूँ। बस अब यही दवा बचाएगी।